प्लीज़ रोटेट योर मोबाइल माय स्वीट सब्सक्राइबर। तो यार यहाँ पे देख सकते हो ये हीटर है जो कि मैंने कबाड़े में से लिया था और इस पे बिल्कुल जंग लगा हुआ बेकार है। तो इसे खोल लेंगे, इसके अंदर देखेंगे क्या कमी है और उसे ठीक करने की कोशिश करेंगे। ये देख सकते हो इसमें बहुत ही ज़्यादा जंग लगा हुआ है, ये मोटर भी इसकी जाम पड़ चुकी है। तो पहले इसे फ्री करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो जो इसकी साफ्ट है वो भी नहीं घूम रही है। तो मैं इसके पेच खोल लूँगा सारे और जितने भी हैं, और इसमें देखते हैं फिर ऑयलिंग और इसमें ग्रीसिंग करते हैं और उसके बाद में इसे चलाते हैं। ठीक है, ये मैंने खोल लिया है और इसकी आप साफ्ट देख सकते हो कि इस पर कितना ज़्यादा जंग लगा हुआ है। ये सारा जंग वगैरह मैंने सब साफ कर लिया है। अब इसे लगाते हैं इसमें और खींचते हैं। ये देख सकते हो कितनी गंदगी हो गई है। अब देखो मैं इसे चला रहा हूँ और ये मस्त चला है, एलिमेंट वगैरह इसके सब कुछ है, सारी वायरिंग ठीक है और गर्म हवा दे रहा है ये। तो फ्रेंड लाइक एंड सब्सक्राइब।